एक दिन एक भूखा रोबोट शहर की सड़कों पर घूम रहा था। तभी उसे दूर से एक पिज्जा ट्रक दिखा। वो चुपके से ट्रक में घुस गया और पिज्जा खाने लगा। ट्रक की एआई सिस्टम ने पूछा, तुम कौन हो? रोबोट बोला, मैं पिज्जा प्रेमी हूँ। पिज्जा के लिए कुछ भी कर सकता हूँ। अगर आप अपनी माँ से प्यार करते हैं तो वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। तभी ट्रक ने ब्रेक मारी और रोबोट उड़कर सीधे एक आइसक्रीम वैन से टकरा गया। अब रोबोट जेल में है, लेकिन फिर भी बोल रहा है, बस एक आखिरी पिज्जा दे दो, पाइनएप्पल वाला नहीं, पिज्जा।